ले लिया। यूएसबी सर्किट आप लोगों को पता है, जो हमने ऑलरेडी क्लास ले लिया। सेम है ये साटा, सेम है ये साटा पोर्ट जो आपको लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, ये चीज भी सेम है। अब इसमें एक यूएसबी और PS2 में दो चीज थी। PS2 में तीन था, क्लॉक भी था, डेटा भी था, सप्लाई भी थी। यूएसबी में दो चीजें थी, डेटा एंड सप्लाई। अब साटा पोर्ट में क्या है, ओनली डेटा। साटा पोर्ट में क्या है, ओनली डेटा। इस पोर्ट की पिन पे कहीं भी सप्लाई नहीं। हम इस साटा पोर्ट का यूज क्या करते हैं, हम लोग साटा डिवाइसेस को मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करने के लिए, जैसे कि हमारा साटा हार्ड ड्राइव यानी कि हार्ड डिस्क है, डीवीडी ड्राइव, इसका उपयोग हम वहां पे करते हैं, इसका यूज हम लोग वहां पे करते हैं। अब कोई बता सकता है कि साटा पोर्ट में, थोड़ा सा आइडिया लगाओ, दिमाग लगाओ, साटा पोर्ट में सप्लाई की पिन क्यों नहीं दे रखी, सिर्फ डेटा की पिन होती है, डेटा माइनस डेटा प्लस, जैसे यूएसबी पोर्ट में देखा था। सप्लाई की वीसीसी पिन है, इसमें कोई भी किसी भी पिन पे इस पे सप्लाई नहीं आती। क्यों नहीं आती, कोई बता सकता है? यस, वेरी गुड दीपक। दीपक की बत्ती जल गई, जल के जल। यस प्रणय जी, जो हम लोग, क्योंकि अगर आप लोग, पेन को क्या हो गया है जी, अगर आप लोग देखोगे साटा हार्ड डिस्क आप लगाते हैं, हार्ड डिस्क अगर आप लोग लगाते हैं तो हार्ड डिस्क में क्या होता है, अलग से हम लोग उसकी, जिसको मोलेक्स कनेक्टर बोलते हैं, एसएमपीएस से जो आता है सप्लाई, हम लोग जो रेड कलर का 5 वोल्ट का सप्लाई हम लोग वहां पे देते, सप्लाई हम लोग वहां से देते, सप्लाई हम लोग वहां से देते हैं। इसलिए वो जो भी डिवाइस है उसको अब सिर्फ साटा पोर्ट के साथ हम लोग मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करते हैं, उसको सप्लाई तो अलग से मिल जाता है, इसलिए इसमें कहीं भी सप्लाई की पिन नहीं होती है। अब ये साटा सेक्शन साथ ही साथ से, इसमें कोई ज्यादा चीज नहीं है, कोई ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा सी बात है कि साटा पोर्ट को हमें कब चेक करने की जरूरत पड़ती है। तो साटा पोर्ट को हम तब चेक करेंगे जब हमारा साटा हार्ड डिस्क है या तो डीवीडी ड्राइव है, जब डिटेक्ट ना कर रहा हो, मदरबोर्ड में डिटेक्ट ना कर रहा हो, यानी कि डिस्प्ले और ये सब कुछ सही है, बट अगर हमने कोई साटा हार्ड डिस्क कनेक्ट कर रखा है, साटा डीवीडी ड्राइव कनेक्ट कर रहा है, वो इसमें डिटेक्ट ना कर रहा हो, इस केस में हमें साटा पोर्ट को चेक करने की जरूरत पड़ रही। आपको यहाँ पे जो दिख रहा है रेड कलर के 6 ब्लैक कलर की, ये हमारा साटा पोर्ट है। देखो साटा पोर्ट है, इस तरह का साटा केबल से हम लोग हार्ड ड्राइव डीवीडी ड्राइव कनेक्ट करते हैं। इसको मैं ओपन करता हूँ पेंट में, ताकि मैं थोड़ा सा पेन का यूज कर सकूं। देखो ये साटा पोर्ट आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, इसमें टोटल आप लोग देखो 7 पिन दिखेगी साटा पोर्ट की। ये पिन देखो, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, 5, 6 एंड 7। इन शॉर्ट कि साटा पोर्ट में टोटल कितनी पिन होती है, 7 पिन होती है। अब इसमें आप लोग देखो, ये 1 नंबर का पिन, 2, 3, 4 नंबर का पिन, 5, 6, 7 नंबर का पिन, ये 1, 3 एंड 7। ये जो पिन से, ये आप लोग थोड़ी सी बड़ी दिख रही है, यहाँ पे आप लोग देखो साइज में पिन का थोड़ी सी बड़ी। ये तीनों पिन क्या होती है, ग्राउंड होती है।
ये तीनों जो बड़ी साइज में बड़ी दिख रही है, तीनों पिन इसमें ग्राउंड हो जाती है, ग्राउंड पिन होती है। बाकी रह जाती है जो ये दो यहाँ पे पिन नंबर 2 3, दो यहाँ पे 5 6, ये इसकी डेटा पिन्स होती है। क्या होती है? ये इसकी डेटा पिन्स होती है। दो पिन होती है डेटा इन के लिए, डेटा रिसीव करने के लिए, दो पिन होती है डेटा आउट करने के लिए, डेटा ट्रांसमिट करने के लिए। क्योंकि समझ लो हमने स्टार्टर पोर्ट में हार्ड डिस्क लगाई, तो हार्ड डिस्क का डेटा मदरबोर्ड के साथ अटैच कराने के लिए, आईसीएच से इसका कनेक्शन कराने के लिए साटा पोर्ट से डेटा क्या होगा, रिसीव एंड ट्रांसमिशन का ही इसका यूज होगा। अब ये जो डेटा पिन्स होती है, इसकी जो डेटा पिन्स होती है, ये कनेक्टेड होती है कहां से? डायरेक्टली आईसीएच चिपसेट से कनेक्टेड होती है। कहां पे कनेक्टेड होता है? आईसीएच चिपसेट से कनेक्टेड होता है। आप लोगों को यहाँ पे देखो ये बताई गई है पिन डिटेल साटा की। ये उस वो मोलेक्स कनेक्टर बताया गया जो 5 वोल्ट की सप्लाई दिखती है, ये बताया गया साटा पोर्ट। ये देखो यहाँ पे नोच के बाजू में पिन नंबर 1 2 3 4 5 6, जो मैंने अभी आपको बताया कि टोटल 7 पिन्स होती है साटा पोर्ट में। टोटल 7 पिन्स होती है साटा पोर्ट में। जैसे मैंने आपको बताया पिन नंबर 1 4 एंड 7 इसकी ग्राउंड पिन है। बाकी की दो डेटा इन डेटा आउट के लिए, डेटा रिसीव डेटा ट्रांसमिट के लिए, इन शॉर्ट बोले तो डेटा पिन है ये। बाकी 4 जो पिन है डेटा पिन है। जैसे कि यूएसबी में भी हमारा था, इसलिए मैंने बोला कि यूएसबी समझ में आ गया तो साटा को समझना कोई मुश्किल बात नहीं है। ये डायरेक्टली आईसीएच से कनेक्टेड होता है। अब आप स्कीमेटिक में जाके देखोगे तो इसका नेम इस तरह का होगा कि TXP, TXN। TX का मतलब कि वो ट्रांसमिट, डेटा ट्रांसमिट की पिन है। P का मतलब पॉजिटिव, N का मतलब नेगेटिव, ट्रांसमिट पॉजिटिव डेटा, ट्रांसमिट नेगेटिव डेटा। फिर RXN, RXP इस तरह का नेम होता है रिसीव के लिए। तो अब यहाँ पे भी कुछ पॉसिबिलिटीज होती है, कुछ पॉसिबिलिटीज होती है, क्योंकि इसमें कहीं भी सप्लाई नहीं, सिर्फ क्या है डेटा पिन्स दे रखी है। तो यूएसबी में भी आप लोगों को पता था, हमने क्लास में देखा था कि डेटा पिन्स के लिए डेटा पाथ की कुछ पॉसिबिलिटी थी। तो यहाँ पे भी कुछ पॉसिबिलिटी है। समझ लो ये हमारा साटा पोर्ट है, इसकी डेटा पिन्स हम लोग लेते हैं ग्राउंड में, यहाँ पे नहीं ड्रॉ कराओ, ठीक है। बाकी 3 ग्राउंड समझ लो, चारों इसकी डेटा पिन से। अब इसका जो कंट्रोलर आईसी है डायरेक्टली हमारा क्या है? साउथ ब्रिज, यानी कि हमारा आईसीएच चिपसेट, आईसीएच चिपसेट। तो अब इसमें भी डेटा पाथ की हो सकता है। सबसे पहले पॉसिबिलिटी है कि बीच में कोई भी कंपोनेंट ना हो, डायरेक्टली डेटा पिन जो है यहां से कनेक्टेड हो आईसीएच के साथ। मोस्टली जो पॉसिबिलिटी हर बोर्ड में जो होती है ना, मोस्टली पॉसिबिलिटी हर बोर्ड में 95% बोर्ड में क्या पॉसिबिलिटी होती है? ये होती है कि डेटा पिन्स के साथ एक नॉन पोलर कैपेसिटर लगे होते हैं, जिसका कोई भी टर्मिनल ग्राउंड नहीं होता। क्योंकि एक साइड ये साटा पोर्ट की पिन्स के साथ कनेक्टेड रहता है, एक साइड ये आईसीएच के साथ कनेक्टेड होता है। कोई भी इसका टर्मिनल ग्राउंड नहीं होता। जब कभी भी इस तरह की पॉसिबिलिटी मिले आपको और साटा पोर्ट आपका काम नहीं डिटेक्ट नहीं करा, तो सबसे पहले जो काम कीजिए ना, ये काम कीजिए, अगर इस तरह की कैपेसिटर मिले तो इनको रिमूव करके देखिए, इनको रिमूव करके देखिए। चेंज करना एक बहुत बढ़िया रहेगा। अगर कोई डेटा पाथ के कंपोनेंट लगा है, कैपेसिटर वहां पे लगा है, वो आईसीएच से डायरेक्टली कनेक्टेड है, अगर आपका हार्ड डिस्क में कोई ना कोई दिक्कत शॉर्टिंग होती है तो आईसीएच को कुछ इफेक्ट ना करे, इसलिए बीच में इस तरह का कैपेसिटर लगाना जरूरी है। लगाया हुआ चेंज कर देंगे कोई भी बोर्ड में, हर बोर्ड में। जैसे मैंने आपको बताया 95% बोर्ड में यही पॉसिबिलिटी होगी। कोई भी बोर्ड से स्केप में से निकाल के यहाँ पे कैपेसिटर लगा दो, बात बन जाएगी। ये पहली पॉसिबिलिटी। अब दूसरी पॉसिबिलिटी जो बहुत रेयरली देखने को मिलती है कि कैपेसिटरों का यूज ना करके
हो सकता है एक नेटवर्क रजिस्टर दे दिया गया है, एक नेटवर्क रजिस्टर दे दिया गया है। अब नेटवर्क रजिस्टर ना देके हो सकता है कि पॉसिबिलिटी यह है कि सिंगल सिंगल जीरो ओम के रजिस्टर दे रखे हो, इस तरह के कैपेसिटर की तरह जीरो ओम के रजिस्टर। ये यहाँ पे टोटली 4 तरह की पॉसिबिलिटी मिलेगी आपको। पर जैसे मैंने बताया 95% आपको कैपेसिटर वाली पॉसिबिलिटी मिलेगी, 95% आपको पॉसिबिलिटी कैपेसिटर वाली दिखेगी। अब चेकिंग के लिए हमारे पास समझ लो हमने कैपेसिटर को रिमूव कर दिया, बट डेटा की पिन हमें शॉर्ट दिखा रही है ग्राउंड से। कैपेसिटर था बीच में, हमने रिमूव कर दिया, अभी भी शॉर्ट दिखा रहा है, तो 100% क्या है हमारा सस्पेक्टेड आईसीए चिपसेट। आईसीए चिपसेट का जो एक पार्ट है उसमें इनबिल्ट जो साटा को कंट्रोल कर रहा है वो उसका शॉर्ट है। तो उसके लिए आईसीए चिपसेट को हमें चेंज करना पड़ेगा, रीबोलिंग करना पड़ेगा, जो कि हम करते नहीं है डेस्कटॉप में, जरूरत नहीं है, इतना कॉस्ट कस्टमर कभी रेडी नहीं होगा देने के लिए, क्योंकि इसका लास्ट डेस्टिनेशन क्या है, आईसीए चिपसेट। तो साटा पोर्ट इससे ज्यादा कुछ नहीं है, साटा पोर्ट काम नहीं कर रहा है तो क्या करना है, सबसे पहले देखेंगे कौन सी पॉसिबिलिटी है। कैपेसिटर है उनको रिमूव करके देखेंगे, चेंज करके देखेंगे। कोई रजिस्टर है, रजिस्टर सेम वैल्यू का लगा के देखेंगे, फिर ये काम नहीं कर रहा। अब दूसरी चीज जो कि आप लोगों को छोटा सा आज होमवर्क दे रहा हूं साटा का, आपके पास कोई भी बोर्ड पड़ा हो ना, साटा पोर्ट की डेटा पिन टोटल 4 पिन, साटा पोर्ट की 4 पिनों का ग्राउंड से इंपीडेंस लिख लो। जैसे हमने वीजीए पोर्ट में किया था ना, पिन नंबर 1, 2, 3 एंड 13, 14 का इंपीडेंस हमने चेक किया था ग्राउंड से, उस तरह का इन डेटा पिनों का इंपीडेंस देखो क्या आपको मिलता है, वो लिख के रखो। मैं बताता नहीं हूँ, आप खुद करो, खुद लिख के रखो, इससे आपको पता चल जाएगा साटा पोर्ट को चेक करने का तरीका। उतना इंपीडेंस होगा मतलब कि वो ठीक है, ओके, आइडिया आ जाएगा दिमाग में। ऐसा रेयरली होता है साटा को चेक करना। एक तो दूसरी बात यह है कि साटा पोर्ट कभी कभी फिजिकली भी डैमेज होता है, कभी कभी फिजिकली भी डैमेज होता है, कस्टमर खुद उसको आता नहीं होता, घर पे पोर्ट लगाया, केबल लगाता है, निकालता है, इसमें डैमेज होता है, फिजिकली डैमेज हो जाता है। तो उस केस को वो तो आप, जैसे हमारा एक बेसिक रूटीन काम है सबसे पहले करने वाला, तो आपको पता चल जाएगा, देख के ही पता चल जाता है, रूटीन काम है हमारा। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग स्कीमेटिक में जाके देखते हैं। इसमें भी साटा पोर्ट है, इसमें देखते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि 95% तो आपको कैपेसिटर वाले ही पॉसिबिलिटी देखने को मिलेगी। साटा दे रखा है, आईसीएच का पार्ट है। देखो साटा की जो डेटा पिन है ये यहाँ पे आईसीएच पे आ रहा है, आप लोग देख रहे हो यहाँ पे, ये सारी पिन साटा की है। इसमें देखो साटा 0 RXN, साटा 0 RXP, साटा 0 की 4 पिन 0 वाली, यानी कि एक साटा पोर्ट हो गया, एक पोर्ट की 4 पिन। ये साटा 1 करके दूसरा पोर्ट, यानी कि इसमें टोटल ये तीसरा यानी चौथा, टोटल साटा के 4 पोर्ट हो गए। साटा के लिए टोटल 4 पोर्ट दे रखे होंगे जो यहाँ पे कनेक्टेड। अब इसको हम लोग ट्रेस करते हैं, अभी पता चल जाएगा। आज मेरे को पवन कुमार जी का कॉल आया था आसाम से, हमारे क्लास के मेंबर,
बहुत मेरे ख्याल से 1 आध घंटा उनसे बात चली, ऐसे ही, ऐसा नहीं क्लास के बारे में, ऐसे ही फ्रेंडली। मेरा एक सिंपल सा मैंने कॉल, जियो का जो सिंपल सा आता है ना फोन, एक दोस्त का मैंने लिया हुआ है, उसमें मैंने मेरा एक जियो का नंबर दूसरा लेके स्टार्ट किया है। मेरे फोन भी आ जाएंगे ब्रदर्स, दोनों फोन मेरे पास आ जाएंगे। ट्यूसडे को मॉर्निंग में मेरे दोनों फोन आ जाएंगे। एक गुड न्यूज है, मेरे पापा भेज रहे बस में, कल शाम को भेज गए, ट्यूसडे को सुबह मेरे को मिल जाएगी। शादी की इनविटेशन कार्ड ये सब कुछ भेज रहे हो, तो उसमें मैंने बोला कि फोन भी साथ में डाल दो, बहुत दिक्कत है, दोनों फोन भी वो भेज रहे हैं मेरे को। इसको हम लोग यहाँ से SATA 0RXN को कॉपी करते हैं। SATA पोर्ट का हमें यहाँ पे पता चल जाएगा कहाँ पे है। पेस्ट किया, सर्च किया, ये आ गए हम लोग SATA पोर्ट पे। देखो यहाँ पे टोटल जैसे हमने बताया, टोटल देख सकते हैं आप लोग, 4 SATA पोर्ट दे रखे हैं यहाँ। देखो इसमें पिन नंबर 1 ग्राउंड है, पिन नंबर 4 भी ग्राउंड, पिन नंबर 7 भी ग्राउंड, और यहाँ पे SATA आप लोग देख रहे हो डेटा की पिन से 2, 3, 5, 6 डेटा की पिन। और जो हमने अभी आपको मैंने बताया कि 95% पॉसिबिलिटी कैपेसिटर वाली होगी, देखो इसमें भी कैपेसिटर वाली पॉसिबिलिटी है। और डायरेक्टली कैपेसिटर का एक टर्मिनल आप लोग अभी हमने ट्रेस किया तो कहाँ पे कनेक्टेड है, ICH से एक टर्मिनल SATA पोर्ट के साथ कनेक्टेड है। तो SATA पोर्ट अगर कभी काम नहीं करा, पहले ये देखना फिजिकली डैमेज। आप बैक साइड में मदरबोर्ड के इसके शोल्डर देखोगे तो वो भी ड्राई हो गए होंगे, आप लोगों को वहां पे एक व्हाइट सा कुछ दिखेगा, ड्राई हो गए होंगे उसका शोल्डर, उसको एक बार रिसोल्डरिंग भी कर सकते हैं। कभी कभी ये फिजिकली डैमेज भी होता है। तो ये है हमारा SATA पोर्ट, इसमें कुछ ज्यादा नहीं है। कब चेक करने की जरूरत पड़ती है वो मैंने आपको बोला, जब कोई भी हमारा डिटेक्ट ना कर रहा होगा तब। ठीक है, ये था हमारा एक छोटा सा चैप्टर SATA पोर्ट का चैप्टर। बस कल मैं आपको बताया कि ये अभी और एक इम्पोर्टेंट चैप्टर हमारे लिए बाकी है, मैं कल आपको बताना भूल गया उसका ने, जो है हमारा स्टैंड बाय सर्किट। क्या है हमारा स्टैंड बाय सर्किट? ये स्टैंड बाय सर्किट है छोटी सी चीज, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कब इंपॉर्टेंट है? नो पावर ऑन के केस में हमारा पहला स्टेप ये होता है कि स्टैंड बाय वोल्टेज अवेलेबल है या नहीं चेक करना। तो कल हम वो पहले लेके फिर PCH पोर्ट के बारे में जो टेस्टिंग पॉइंट है ये जानेंगे। ओके ब्रदर्स, आज के लिए कुछ एक छोटा सा होमवर्क दिया है, सबको करना, ठीक है, अपलोड कर देना, हो जाएगा ना। ये तो ये छोटी सी चीज है, सिर्फ इम्पीडेंस चेक करना, 2 मिनट लगेगी, सिर्फ 2 मिनट। बोलिए, आज के लिए किसी को कोई दिक्कत, कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, कुछ कोई बोलना चाहता हो? आज ही? क्या बात है दीपक, सोने पे सुहागा, दीपक आज ही कर देगा। दीपक के लिए एक और आज मैं कहावत यहाँ पे एक बात कहूंगा, तो शब्द कहूंगा यहाँ पे। दीपक का आज कॉन्फिडेंस अच्छा लगा। जीतूंगा मैं, यह खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश से उससे ज्यादा करो, तकदीर भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो। फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, जीतूंगा मैं, यह खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश से उससे ज्यादा करो, तकदीर भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो।
और ब्रदर ये तो जिंदगी है, जिंदगी का झूला अगर पीछे जाए तो डरो मत, वो आगे भी आएगा, वो आगे भी आएगा। जिंदगी का झूला अगर पीछे जाए तो डरिए मत। सर ब्रांडेड बोर्ड रिपेयर में क्या होता है जी, जो होता नहीं है ऐसा बोलते। देखो ब्रांडेड बोर्ड में क्या है, सबसे पहले हमें जो एक आदत पड़ी है ना, असेंबल मदरबोर्ड की आदत पड़ी हुई है। इस तरह के इंटेल है, जेब्रोनिक है, गीगाबाइट है, चाइनीज बोर्ड है, इस सारों में बायोस्टार है, एस्ट्रो के सभी बोर्ड का डिजाइन देखो आप, सभी बोर्ड का डिजाइन एक तरह सा फिक्स से होता है। सीपीयू सेक्शन, वीआरएम सेक्शन हम देख के बता सकते हैं। मजा आता है मतलब कि एक तरीके से उस पर काम करना। और ब्रांडेड बोर्ड में दिक्कत यहाँ पे आ जाती है, उसका जो फिजिकली डिजाइन है इस तरह के असेंबल बोर्ड की तरह नहीं होता ब्रांडेड बोर्ड का। तो थोड़ा सा हमारा दिमाग अभी वहां से ही कंफ्यूज हो गया। बाकी कोई चीज अलग नहीं है, स्टेप वहीं पे भी सेम है, बट असेंबल की तुलना में, कंपैरिजन में आप देखोगे ब्रांडेड बोर्ड में आपको असेंबली कंपोनेंट छोटे छोटे ज्यादा देखने को मिलते, यानी कि जितने ज्यादा कंपोनेंट उतना ज्यादा ट्रेसिंग करना पड़ेगा। और ब्रांडेड बोर्ड में जो मोस्टली आप देखोगे एसएमडी कैपेसिटर बहुत देखने को मिलेंगे, तो उनका प्रॉब्लम बहुत आता है वहां पे। एक लैपटॉप की तरह हो जाता है, लैपटॉप के बोर्ड की तरह हो जाता है, उसको उस नजरिए से देखना पड़ेगा, हर एसएमडी कैपेसिटरों को चेक करना पड़ेगा। बाकी स्टेप जो यहाँ पे है वही उसमें फॉलो करने हैं। बट एक ब्रांडेड बोर्ड में दिक्कत यह है, आपने कल वीडियो दिया था यूट्यूब की लिंक का, आईसीएच का क्लास का देखा होगा कि आईसीएच चिपसेट डैमेज है, आईसीएच का चिपसेट अगर डैमेज है तो उसका कंफर्मेशन कैसे ले, वो उस वीडियो में था। मोस्टली ब्रांडेड बोर्ड में प्रॉब्लम, ये जो ब्रांडेड बोर्ड आ रहा है ना, ब्रांडेड जो आजकल बहुत चल रहे हैं मार्केट में, ब्रांडेड एचपी के, ओटेल के, फीजीसी के, ये सीपीयू बहुत निकल पड़े। एक्चुअली ये कोई फ्रेश नहीं है, ये दूसरे कंट्री से आए हुए हैं, यूज किए हुए, इंपोर्ट का ही माल होता है सब। तो एक्चुअली यूज होके आए हो और हमारे यहाँ यूज करते हैं। अब कुछ जैसे मैंने आपको, कुछ बोर्ड की एज होती है तो उस हिसाब से इसकी चिपसेट का बहुत प्रॉब्लम आता है। दूसरा, आपको किसी किसी में फिनटेक और एसएमएससी कंपनी की आईओ दिखेगी, ये आईओ भी बहुत खराब होती है। तीसरा, क्लॉक जनरेटर आईसी। चौथा है बायोस। बायोस इसका मिलना एकदम मुश्किल होता है, बायोस की आईसी भी बहुत टाइम चेंज करनी पड़ती है। बाकी स्टेप जो है सेम रहेगी, बट ब्रांडेड में मैंने आपको बताया एसएमडी का ज्यादा है तो ज्यादा कुछ चेकिंग करना पड़ेगा, थोड़ी धीरज रखनी पड़ेगी, पेशेंस रखने पड़ेगा, स्टेप तो यही फॉलो करना।